अरे बाप रे, आज तो मैं बहुत लेट हो गया हूँ। अभी तो मुझे सबके काम भी बिगाड़ने हैं। चलो सबसे पहले शुरुआत यहीं से कर देता हूँ। अब ठीक है। अभी अंकल कहाँ लेके जा रहा है? इसे यहीं फैला दे। अबे साले रुक, तुझे नहीं छोड़ूंगा मैं। अरे इस झाड़ू को ही उठा लूं, किसी का तो काम बनेगा। अरे आंटी क्यों कचरा साफ कर रही है? अभी कमीने कचरा फैला के कहाँ भागता है? अबे आंटी मेरे पीछे मत आ, मेरे पीछे आने से कोई फायदा नहीं है। चलो आज के लिए इतना ही काफी है। अब मैं वापस से अपने रूम में ही सो जाता हूँ।